like and आप लोगों के भी subscribe. बेबी बर्ड्स का डेथ हो जाता है जब आपके भी घर में बर्ड्स ब्रीडिंग करते हैं और अंडों में से बच्चे भी निकलते हैं। कुछ दिनों तक तो बच्चे एकदम सही रहते हैं, लेकिन 3 से 4 दिन बाद से एक एक करके सारे बच्चे मरना स्टार्ट करते हैं। अगर आप लोगों ने भी कभी ना कभी ये प्रॉब्लम फेस किया है तो ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए। बेबी बर्ड्स का डेथ मेनली 3 कारणों की वजह से होता है: डाइजेशन इशू, इन्फेक्शन या फिर बेबी बर्ड्स का ग्रोथ रुक जाना। सो इसलिए अंडे से बच्चे निकलने के डे 1 से ही तो मैं 2 मेडिसिन को हमेशा यूज करता हूँ। एक है एम्बिप्लेक्स और दूसरा है नियोपेप्टाइन। एम्बिप्लेक्स देने से बर्ड्स के बेबी का तो सुपर फास्ट ग्रोथ होता है और नियोपेप्टाइन देने से बर्ड्स को कभी भी डाइजेशन इशू नहीं होता है। सो नेक्स्ट टाइम आप लोग भी एक बार जरूर यूज करके देखना। और अगर आप लोग भी बर्ड्स के ब्रीडिंग रिलेटेड ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियो देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे।